Hello everyone, welcome to Success Samrat classes. We have started the classes with biology. In this we started the first chapter, that is morphology of angiosperm. And in this chapter, the first topic, morphology of root, was completed. We have done morphology of leaf part 1. Today we are going to do morphology of leaf part 2. In this chapter, we are going to discuss types of leaves. Basically, there are two types of leaf, simple leaf and compound leaf. The question arises, what is a simple leaf? A leaf is said to be a simple leaf, or a leaf is said to be a simple leaf when it has single or undivided lamina. Now, the question is this, what is a lamina? A lamina is a thin, expanded, green, conspicuous part of leaf that perform vital activities such as photosynthesis, transpiration, exchange of gases and other metabolic activities. This lamina is supported by various veins and veinlets. These veins and veinlets are rich in vascular tissue. हमें समझना चाहिए लीफ का जो ग्रीन पोर्शन होता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करता है, सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन है, उसको हम लेमिना कहते हैं। इस लेमिना के अंदर वेन्स होती हैं, ये वेन्स वास्कुलर टिश्यू से बनी होती हैं, और ये वास्कुलर टिश्यू लीफ को सपोर्ट करती हैं। हम लेमिना को एपिपोडियम के नाम से भी जानते हैं, वी आल्सो कॉल्ड लेमिना बाय एपिपोडियम और अ लीफ ब्लेड। नाउ ये जो लेमिना होता है, इसमें डिफरेंट टाइप के कट्स होते हैं। इस लेमिना बेयर्स डिफरेंट टाइप ऑफ इंसिजंस दैट आर कट्स, और जो इन कट्स का पैटर्न होता है, वो पैटर्न डिपेंड करता है वेनेशन पे। अब क्वेश्चन ये आता है, व्हाट इज वेनेशन? वेनेशन इज अरेंजमेंट ऑफ वेन एंड वेनलेट्स इन ए लीफ। एक लीफ के अंदर उसमें कैसे उसकी वेन्स अरेंज होंगी, वो उसका वेनेशन कहा जाता है। नाउ ये वेनेशन दो तरीके की होती है। दिस वेनेशन आर ऑफ टू टाइप, यूनिकॉस्केट एंड मल्टीकॉस्केट। इन यूनिकॉस्केट वेनेशन द इंसिजन ऑफ लेमिना प्रोग्रेसेस डाउनवर्ड्स टुवर्ड्स द मिडरिब, व्हेयरएज इन मल्टीकॉस्केट वेनेशन द इंसिजन ऑफ लेमिना प्रोग्रेसेस टुवर्ड्स द बेस। नाउ on the basis of depth on basis of depth the inci- of the incision on the basis of depth of the incision the simple leaves are classified into four types. First is pinnatifid or palmatifid. Second is pinnatipartite, palmatipartite. Third is pinnatipartite and palmatisect. So if I repeat kar raha hu, on the basis of depth of incision, the simple leaves are classified into three types. First is pinnatifid and palmatifid. Second is pinnatipartite or palmatipartite. And third is pinnatisect or palmatisect. Now, pinnatifid and palmatifid. यहाँ पे दो terms, एक term use हुई है fid. Fid का मतलब होता है up to half. इसका मतलब ये हुआ, pinnatifid and palmatifid are those leaves when the incision is less than half away, less than halfway from margin to midrib or base. Second, pinnatipartite or palmipartite, it has a word called as partrite. Partrite means more than half. It means when the incision reaches half away from margin to the midrib of the to midrib or the base. Third is pinnatisect or palmatisect. Here, what is sect? Sect means near the base. Therefore, when incision reaches almost up to the midrib or the base, it is called as pinnatisect leaves. So basically, simple leaf एक वो leaf होती है जिसमें जो उसका lamina undivided होता है. Lamina एक green portion होता है leaf का, जो photosynthesis के साथ साथ दूसरे vital activities करता है. इस lamina के अंदर veins होते हैं. ये veinless उसके इंसिजन के पैटर्न को डिफाइन करते हैं, और इस इंसिजन के पैटर्न के बेसिस पे हम
सिंपल लीफ को तीन तीन पागों में कैटेगराइज करते हैं. मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग टू रिमेंबर इज दैट इंसिजन इज नेवर कंप्लीट इन अ सिंपल लीफ. किसी भी सिंपल लीफ में इंसिजन कभी भी पूरा नहीं होता, कभी खत्म नहीं होता. सॉरी नॉट खत्म, पूरा नहीं होता. ना कंपाउंड लीव्स, सीधे सा फंडा होता है कंपाउंड लीव्स का. कंपाउंड लीव्स में क्या होता है, एक लीफ छोटी छोटी लीफलेट्स में टूट जाती हैं और वो सेपरेटली कनेक्टेड होती हैं. दिस टाइप ऑफ लीव्स आर कॉल्ड एज कंपाउंड लीव्स. इन ए कंपाउंड लीफ द लेमिना इज डिवाइडेड इनटू डिस्टिंक्ट सेगमेंट्स और लीफलेट्स विच आर सेपरेटली आर्टिकुलेटेड एट द बेस. नाउ जो बेस होता है, हम इस बेस को रैशेस भी बोलते हैं, रैशेस भी बोलते हैं. और जो जो लीफ छोटे छोटे सेगमेंट्स में टूट गई, उसको हम लीफलेट कहते हैं. इस दिस लीफलेट हैज अ बेस स्टॉक एंड अ ब्लेड. द अदर नेम फॉर लीफलेट इज पिन्ना और पिन्यूल्स. हम लीफलेट्स को पिन्ना भी बोलते हैं और पिन्यूल्स भी बोलते हैं. अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज ये होता है कि हाउ कम लीफलेट्स आर डिफरेंट फ्रॉम लीव्स. इन ए लीफलेट द ऑक्सिलरी बड, बेसल स्टिप्यूल एन ओरिजिन फ्रॉम सेम प्लेन इज एब्सेंट. किसी भी कंपाउंड लीफ एक लीफलेट में जो कंपाउंड लीफ का पार्ट है उसके अंदर बेसल स्टिप्यूल्स नहीं होंगे, ऑक्सिलरी बड नहीं होगी और प्लेन ऑफ ओरिजिन सेम नहीं होता. ये सब एब्सेंट होते हैं. अब इसमें दो टर्म्स आ गए हैं, ऑक्सिलरी बड और बेसल स्टिप्यूल्स. तो बेटा ऑक्सिलरी बड्स क्या होते हैं? ऑक्सिलरी बड्स वो बर्ड्स होते हैं जो कि एक्सल ऑफ लीव से आते हैं. दीज आर दोज, और हम ये कह सकते हैं द बर्ड्स दैट अकर इन द एक्सल ऑफ लीव आर कॉल्ड एज एक्सियल बर्ड्स. नाउ सेकेंड टर्म इज बेसल स्टिप्यूल्स. व्हाट इज, बिफोर गोइंग फर्दर इन बेसल स्टिप्यूल्स, हमें ये समझना होगा व्हाट आर स्टिप्यूल्स. द स्टिप्यूल्स आर द टू लेटरल आउटग्रोथ्स ऑफ लीफ बेस विच प्रोटेक्ट द यंग लीव फ्रॉम इट्स एक्सेस. Which protect the young leaf and its auxiliary bud in a young stage. I'm repeating it. The stipules are two lateral outgrowths of a leaf base, of the leaf base, which protect young leaf and auxiliary bud at a young stage. हमें समझ आता है कि यानी कि दो छोटे से या बहुत thin like thread like structures होते हैं. Initial stages पे leaf के bud को या auxiliary bud को या young leaf को protect करते हैं. बेसल स्टिप्यूल मतलब क्या हुआ, जो बेसल स्टिप्यूल्स आर दी बेसल अपेंडेजेस ऑफ अ टिपिकल लीफ ऑफ ए फ्लावरिंग प्लांट. एक किसी भी फ्लावरिंग प्लांट की बेस में जो स्टिप्यूल्स होंगे उसको हम बेसल स्टिप्यूल्स कहेंगे. अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात हमें यहाँ पे भी याद रखेंगे, जैसे कि हमने सिंपल लीफ में पढ़ा था कि सिंपल लीफ में इंसिजन कभी कंप्लीट नहीं होता. सिमिलरली देयर इज वन ऑक्सिलरी बड इन होल कंपाउंड लीफ. पूरे कंपाउंड लीफ में सिर्फ और सिर्फ एक ऑक्सिलरी बड होती है. नाउ टाइप्स ऑफ कंपाउंड लीव्स, टाइप्स ऑफ कंपाउंड लीव्स, देयर आर टू टाइप्स ऑफ कंपाउंड लीव्स, पिनेट कंपाउंड लीव्स एंड पाल्मेटली कंपाउंड लीव्स. नाउ देयर आर टू टर्म्स, पिनेट एंड पाल्मेट. व्हाट आर पिनेट? पिनेट लीव्स, पिनेट कंपाउंड लीव्स वो होंगी जिसमें पंख जैसे वेनेशन होंगे. द लीव्स हैविंग वेनेशन सिमिलर टू अ फेदर आर कॉल्ड इट पिनेटली कंपाउंड लीव्स. एंड पाल्मेटली कंपाउंड लीव्स वो होंगी जिस लीव्स में हमारे हाथ के पंजे जैसे अरेंजमेंट होगा, वेनेशन होगा. तो द लीव हैविंग वेनेशन सिमिलर टू आर हैंड और पाम आर कॉल्ड एज पाल्मेटली कंपाउंड लीव्स. नाउ व्हाट आर पिनेटली कंपाउंड लीव्स? द लीफलेट्स आर बाउंड लेटरली ऑन एन इलोंगेटेड एक्सिस. इट मे रिप्रेजेंट द मिड रिब और लेटरल वेन्स ऑफ ए सिंपल लीफ. नाउ द पिनेटली कंपाउंड लीव्स आर ऑफ फॉलोइंग टाइप्स. पहला आता है इसमें पिनेटली कंपाउंड लीफ ऑफ पिनेटली कंपाउंड लीफ फॉलोइंग टाइप्स. पहला आता है इसमें यूनी पिनेट. यूनी पिनेट की सब कैटेगरी होती है पेरीपिनेट एंड इम पेरीपिनेट. इन यूनी पिनेट लीव्स द लीफलेट आर डायरेक्टली बॉन्ड एट द रैचेस अपोजिट और सब अपोजिट. इन पेरीपिनेट कंडीशन में क्या होगा? इन पेरीपिनेट कंडीशन द नंबर ऑफ लीफलेट्स आर इवन. In peripinnate condition, the number of leaflets are odds. Up now, pinnate compound with दूसरी आती है bipinnate leaf. इसमें क्या होता है? In bipinnate leaves, the leaflet or pinna
is divided into two. Similarly, in tripinnate leaves, when the pinnate is thyrsine number, it's called tripinnate lead, and decompound leaf when the number of leaflet is more than three, like in palm. So not in palm, in coriander. Now comes palmately compound leaf. The palmately compound leaf, the following types. First is unifoliate, bifoliate, trifoliate, quadrifoliate, and multifoliate. Before this, we should know what is a compound leaf. The individual leaf that radiate in a digitate pattern from a very short rhizome. And this may be sessile or petiolate. Now, there's a term called digitate. Digitate. What is digitate? Digitate means it's a form when we spread our palm, the finger are arranged. That pattern is called as the arrangement pattern of fingers in a spread palm is called as digitate pattern. The other term is sessile or petiolate. Now, what is petiole? A petiole or a leaf stalk is a cylindrical or subcylindrical structure that joins lamina with the stalk or lamina with the base. If in a leaf petiole is present, it is called as petiolate leaf, whereas if it is absent, it is called as sessile leaf. Now, types of palmate compound leaves. First is unifoliate. In unifoliate, leaf is reduced to a single terminal leaf. In bifoliate, leaf has only two leaflets attached side by side at the terminal end of petiole. In trifoliate, the leaf has three terminal leaflets. In quadrifoliates, the leaf has four leaflets attached to the tip of petiole. Whereas in multifoliate, the leaf having five or more terminal leaflets are arranged as finger of the palm.